मेरा नाम अंकित है और मैं दुबई में रहता हूँ। हेलो माय डियर फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी। तो जैसा कि आप सभी को लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, मैंने अपना टीएमजे का ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाया था बेंगलोर में, और मैं दुबई में उसके लिए रेगुलर फॉलोअप्स करवा रहा। ठीक है, तो आज जो है मेरा चौथा फॉलोअप था और ये मैंने अभी मिड क्लिनिक में करवाया है, जो कि दुबई में ही है। द राइट बाइट का क्लिनिक यहीं पे है, जहाँ पे वो अपने टीएमजे का ट्रीटमेंट करता। तो आज का मेरा जो ट्रीटमेंट है वो डॉक्टर गिरीश ने लिया। ठीक है, तो डॉक्टर गिरीश ने सब कुछ चेकअप किया और उनके बाद उन्होंने मुझे उस तरीके से गाइड किया। थोड़ा सा मेरा जो बाइट करेक्शन था वो भी था, तो वो भी उन्होंने किया। अगर अपडेट के बारे में बताऊं तो अभी जो है वो पेन कम है और बाइट भी कहीं ना कहीं अच्छा हो गया है। ठीक है ना, पहले जो प्रॉपर बाइट नहीं आता था तो वो बाइट अभी सही हो चुका है। खाने का भी प्रॉब्लम अब नहीं रहा। काफ़ी दिन के लिए ना मुझे लिक्विड डाइट पर रहने के लिए बोला गया था, फिर लिक्विड डाइट के बाद में फिर अभी धीरे धीरे मैं प्रॉपर अपना रोटी चावल जो सारा कुछ है अब रेगुलर खा सकता हूँ। तो अगर आप लोग को भी किसी भी तरीके से टीएमजे से, या अगर आपके जबड़े में पेन है, या कान में अगर रिंगिंग का साउंड है, टिनाइटिस जिसको बोलते हैं, इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है ना, तो आप मेरे को कमेंट करो। जो भी मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है आपको मैं शेयर करूँगा, ताकि आपको भी एक अच्छा टीएमजे का ट्रीटमेंट मिल पाए। तब तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, बाय बाय।